ऐसी आवाज जिसे सुनते ही 3000 लोगों की मौत तुरंत हो गई। और तो और इस आवाज की शॉक वेव से 86 मीटर ऊंची सुनामी आ गई। जानेंगे, लेकिन उससे पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। वेल, ये आवाज इंडोनेशिया के क्रैकिटोवा वोल्केनिक इरेप्शन की है, जिसे 27 अगस्त 1883 में रिकॉर्ड किया गया था। और ये आवाज 310 डेसिबल की थी, जो कि पृथ्वी पे अभी तक की सबसे तेज आवाज है। और अब आप इस वोल्केनिक इरेप्शन की आवाज सुनेंगे।